बूढ़ा हाथी रहता था। उसका नाम था मोती। मोती बहुत ताकतवर था, लेकिन अब 90 साल का हो चुका था। उसकी चाल धीमी हो गई थी और बाकी जानवर उसे बूढ़ा कहकर चिढ़ाते थे। उसी जंगल में एक छोटी सी चिड़िया रहती थी, गुड़िया। गुड़िया बहुत समझदार और दयालु थी। एक दिन जंगल में भयंकर आग लग गई। सभी जानवर अपनी जान बचाकर भागने लगे। बूढ़ा मोती तेज नहीं दौड़ पाया, वो गिर पड़ा। तभी छोटी चिड़िया गुड़िया ने देखा कि मोती खतरे में है। वो उड़कर नदी तक गई, अपनी छोटी सी चोंच में पानी भरकर लाई और आग पर डालने लगी। दूसरे जानवर हंस रहे थे, अरे तेरी इतनी सी चोंच से क्या होगा। लेकिन गुड़िया रुकी नहीं। उसकी हिम्मत देखकर दूसरे जानवरों को शर्म आई। फिर सब मिलकर नदी से पानी लाने लगे। आखिरकार आग बुझ गई। मोती की आंखों में आंसू आ गए। उसने कहा, आज मुझे समझ आया, ताकत शरीर में नहीं, दिल में होती है। उस दिन से जंगल में कोई भी बूढ़े जानवर का मजाक नहीं उड़ाता था। अगर आपको ये 90 साल पुरानी कहानी पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और ऐसी ही मज़ेदार कहानियों के लिए सब्सक्राइब ज़रूर करें भाई।